लो जी भाई, एक कबूतर का शौक करो भाई। ओरिजिनल कलकत्ता आँख, काला दाना। देखो ये छाँव में देखो और ये धूप में देखो। कबूतर चेक करो भाई, माशाल्लाह, जिसे बोलते हैं ओरिजिनल काला दाना बिल्कुल। ये देखो कबूतर, चेहरे मोरेदार माशाल्लाह। काफ़ी भाई कहते हैं भाई चेहरे नहीं है कलकत्ता में, नॉर्मल चेहरों के मिलते हैं। ये नॉर्मल चेहरे होते हैं, तो भाई चेहरे कैसे होते हैं? देखो भाई कबूतर, रिंगदार आँख में सेंधा कबूतर है, एक नंबर की क्वालिटी का। ये मिलेगा आपको घर पे भाई, दिल्ली जनकपुरी मिलेंगे कबूतर ये। ठीक है भाई, किसी को अभी बुक कराना हो अभी बुक करा सकता है, नहीं तो दिल्ली में मिलेंगे, सामने देख लगता है। ये रहा कबूतर भाई, देख लो, जोड़ों का कबूतर है, बच्चे पाल के हटाए। देखो ये रहा, ये कबूतर तो सारे ही लिए मैंने, ये कबूतर है।